खांसी का सिरप जो राहत देने के लिए बना था, वो मौत बन गया 17 मासूम बच्चों के लिए। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में हुआ ये हादसा पूरे देश को हिला देने वाला है। ये कहानी सिर्फ एक सिरप की नहीं है। ये कहानी उस लालच, लापरवाही और भ्रष्ट सिस्टम की है जो इंसानियत से ज्यादा मुनाफे को अहमियत देता है। दरअसल इस सिरप में पाया गया डाईएथिलीन ग्लाइकॉल (डीईजी) नाम का एक केमिकल जो कि एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है, यानी ऐसी चीज जो खाने या पीने लायक नहीं होती। जब ये शरीर में जाता है तो ये डाइग्लिसोलिक एसिड (डीजीए) में बदल जाता है, जो किडनी, लिवर और ब्रेन को बुरी तरह नुकसान पहुंचाता है। नतीजा अक्यूट किडनी इंजरी, मल्टीपल ऑर्गन फेलियर और आखिर में मौत। डब्ल्यूएचओ और इंटरनेशनल फार्माकोपिया के मानक कहते हैं कि दवाइयों में डाईएथिलीन ग्लाइकॉल या एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा 0.1% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। लेकिन छिंदवाड़ा के सिरप में डीईजी की मात्रा थी 45% से ज्यादा। सोचिए, ये सिरप नहीं, धीमा जहर था। 17 बच्चे जो ठीक होने की उम्मीद में दवा पी रहे थे, लेकिन उन्हें मिला मौत का घूंट। अब सवाल ये है, गलती किसकी है? निर्माता की, जिसने जहरीला केमिकल मिलाया, या सिस्टम की जो चुप बैठा रहा, या फिर हम सब की जो हर बार कुछ दिन बाद भूल जाते हैं? अब वक्त है बदलाव का। हर दवा की क्वालिटी, हर लैब की जांच और हर निर्माता की जिम्मेदारी तय करनी होगी, क्योंकि दवा का काम है ठीक करना, मारना नहीं। आइए हम सब मिलकर ये संकल्प लें कि अब किसी भी दवा में लापरवाही या लालच की जगह नहीं होगी। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए, शेयर कीजिए, ताकि हर व्यक्ति को पता चले कि दवाओं में क्या चल रहा है। और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम ऐसे और सच आपके सामने ला सकें।